बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो करते हैं जी शुरू। फाइनली जी आज मौसम बहुत ही ज़्यादा प्यारा हो रहा है, गर्मी कम हो चुकी है और ऐसा लगता है जैसे बारिश पड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह बारिश काफ़ी टाइम से हुई भी नहीं है और बारिश हो जाएगी तो गर्मी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। तो आज हम जा रहे हैं जी अपनी बाइक की सर्विस कराने के लिए, आपको भी लेके चलते हैं। बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। चलिए बिस्मिल्लाह। बारिश आ चुकी है जी। सोच रहा था नहीं बढ़ा, अब कहीं रुकना पड़ेगा। चलिए आगे जाकर रुकते हैं, फिर देखते हैं। लीजिए जी बारिश भी हो गई और जो धूप भी निकल आई। बाइक की सर्विस हो रही है और जो चीज़ ख़राब है वो चीज़ में डलवा रहा हूँ। तो बढ़िया एकदम जो डलना है वो डाल रहे हैं। इसका ये भी ख़राब हो चुका है तो इंशाल्लाह ये भी डलवा देंगे। यहाँ से टूट गया, ये भी डलवाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी सर्विस हो चुकी है। अब मैं जा रहा हूँ घर और भूख भी बहुत ज़्यादा लग रही है। तो चलिए चलते हैं, खाना वाना खाएंगे। अगर रास्ते में कुछ सही सा मिलता है तो खाएंगे, नहीं मिलता तो नहीं खाएंगे। फाइनली जी हम आ चुके हैं घर और मैं फ्रेश हो चुका हूँ।
खाना वाना भी खा लिया, रास्ते में कुछ मिला नहीं था। अगर तो खैर आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आपके पास पहुँचे। शुक्रिया।